बर्तमान बड़ खबर आसंता काली ठारू पुणी राज्य में आरंभ हो प्रबल वर्षा लघुचाप प्रभाव तेज 48 घंटे बंगोपसागर लघुचाप संभावना लघुचाप नहीं पारे बात्या रूप एसबू जिला को सतर्क सूचना येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत नरसिंहा क्रिएशंस तेज नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो आपण मैंने जानीपर तेज आपण मैंने जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखूँ ता पूर्व यह वीडियो गोटे लाइक करने सहित जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडियोटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज आसंता काली बंगोपसागर आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि नहीं पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र एवं यार परवर्ती 48 घंटा मध्य यह लघुचाप रूप नेबा संभावना रही यार प्रभाव में राज्य में 18 तारिख वर्षा आरंभ होगा बेले आसंता काली ठारू प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब तेबे कलाहांडी गंजाम गजपति पुरी और जगतसिंहपुर आदि जिले में आसंता काली प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग आकलन करिछे 18 ରୁ 20 तारिख पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं पूर्वानुमान कर जाइछे तेबे 18 ରୁ 19 तारिख राज्यर अधिकांश स्थान में प्रबल वर्षा हो पारे 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा बोली आकलन करिछे पाणीपाग विभाग 20 तारिख में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबा संभावना रही 7 ରୁ 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा नहीं पूर्वानुमान कर जाइछे तेबे 18 तारिख दिन कलाहांडी कंधमाल बलांगीर गंजाम गजपति पुरी जगतसिंहपुर आदि जिले में केतेक अंचल में प्रबल वर्षिब 19 तारिख दिन मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति कलाहांडी कंधमाल गंजाम पुरी खोर्धा कटक जगतसिंहपुर और केन्द्रापड़ा आदि जिले में प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी होइछे तेबे 20 तारिख वर्षार विस्तृति और परिमाण बढ़िब आसंता 23 तारिख पर्यंत वर्षा लगी रहिब सेपटे 25 ରୁ पुणी आउ एक लघुचाप राज्य में अक्टोबर पुणी बढ़ वर्षार परिमाण एपटे कलाहांडी कंधमाल बौद्ध अनुगोल और सोनपुर में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब एथिसह गंजाम गजपति पुरी खोर्धा कटक नयगढ़ ढेंकानाल जगतसिंहपुर केन्दुझर मयूरभंज देवगढ़ संबलपुर बलांगीर बरगढ़ रायगड़ा और नुआपड़ा आदि जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही तेबे सेहीपरि आज 15 जिला को वज्रपात वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कर जाइछे अधरात्रु बदली जीव पाग कालीठू राज्य में भयंकर वर्षा पवन नहीं सतर्क सूचना तेबे एही समय पवन वेग 60 ରୁ 70 किलोमीटर रही पारे तेबे एथिला वर्तमान बड़ अपडेट पाणीपाग को नहीं आग को नुआ लेटेस्ट अपडेट रिपोर्ट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।